दोस्तों, आज 4 अक्टूबर को पूरी दुनिया विश्व पशु दिवस मना रही है। हमारी भारतीय संस्कृति में जानवरों को हमेशा परिवार का हिस्सा माना गया है। भगवान शिव का वाहन है नंदी बैल, माँ दुर्गा का शेर, गणेश जी का मूषक और विष्णु भगवान की सवारी गरुड़। ये सिर्फ प्रतीक नहीं, बल्कि ये संदेश है कि हर जीव का इस सृष्टि में अपना महत्व है। आज के दिन हमें ये प्रण लेना चाहिए कि हम सभी जानवरों की रक्षा करेंगे, उन्हें सम्मान देंगे और प्रकृति का संतुलन बनाए रखेंगे। याद रखिए, धरती तभी खूबसूरत है जब सभी जीव सुरक्षित हैं। जय प्रकृति, जय जीवन।